मतलब मजा आ गया भाई यार, क्या फील है भाई। देखो मैंने कल ऊपर करवाया था, वापस नीचे करवा लिया। क्या कह रहे हैं तो कमेंट भाई, इंस्टाग्राम में कमेंट दिखाऊंगा मेरे ब्लॉग पा रखे। पुलिस वाला अंकल पूछ रहे थे, मैंने अंकल जबरदस्त आवाज होनी चाहिए ना। हेलो गाइस, वेलकम बैक अनदर न्यू ब्लॉग। तो भाई साहब ये तो कर दिया मैंने खैर बंद वाइजर। अभी ना मैं आपको बताता हूँ भाई, अपने इसमें ना बाइक में क्या क्या प्रॉब्लम्स आई भाई साहब, बहुत तगड़ी प्रॉब्लम्स आई है। और एक बार चेक करो भाई व्यू कैसा आ रखा है। बाकी मेरे हिसाब से तो सही आ रहा होगा, है ना। तो चलते हैं भाई फटाफट से अजय भाई की दुकान पे, क्योंकि अपने को ना काम करवाना है भाई साहब बहुत मोटा। भाई साहब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई, जितनी मैंने सोची नहीं थी उससे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। अब प्रॉब्लम्स क्या क्या आ रही है देखो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो भाई जो ये साइलेंसर है ना, पता है ऊंचा हो गया, थोड़ा सा ऊंचा हो गया था ना। तो ऊंचा होने के बाद पता है क्या हुआ, ऊंचा होने के बाद सीन ये हुआ कि भाई थोड़ा सा बाहर हो गया। बाहर होने के बाद क्या हुआ कि मतलब जैसे मैं व्हीली मारता हूँ ना, तो भाई वो मतलब टायर से पहले, मतलब पीछे के टेल से पहले ना साइलेंसर नीचे टिक जाता है। तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज तो मुझे यही लगा भाई इसका, क्योंकि मैं व्हीली मारता हूँ भाई, विदाउट व्हीली तो मेरा कंटेंट ही नहीं है। तो व्हीली तो भाई अपना ज़रूरी है ना भाई, अगर अपन बाइक चला रहे तो व्हीली तो बनती है ना। तो विदाउट व्हीली तो क्या ही मज़ा आएगा। तो इसके लिए फिर मैंने सोचा कि भाई अपन अभी क्या वापस से ना चेंज करेंगे, है ना। और फिर दूसरी बात ये कि मैं क्या 120 की स्पीड पर अगर मैं चला गया तो 120 की स्पीड पर जाने के बाद पता है क्या होता है भाई, बबलिंग करती है लिटरली। मुझे ना मेरी बाइक में बहुत ज़्यादा दिक्कत लग रही है। अब मैडम जी देखो, हाँ हाँ मैडम जी आप क्या हड़गम ले रहे थे, मैं हटता थोड़ी मैं नहीं हटता जब कुछ भी हो जा। मतलब यार गलती तो है ही यार उसकी, क्योंकि ओवरटेक मार रही थी ना। मतलब ओवरटेक तो खैर मैं भी मार रहा था, बट उसकी ज़्यादा गलती थी क्योंकि वो लड़की है। नहीं नहीं गलती मेरी थी क्योंकि मैं लड़का हूँ, सॉरी गाइस। अपनी बाइक का जो वो था ना, और एग्जॉस्ट लगा रहे हो? पुलिस वाला अंकल पूछ रहे थे, मैंने कि अंकल जबरदस्त एग्जॉस्ट लगा रहे हैं। मैंने आवाज़ होनी चाहिए ना। क्या देख रही है? हेलो भाई, क्या देख रहा तू? गाइस देखो इसमें थोड़ा सा छेद है। अरे वो करना, न्यूट्रल कर ले। क्लच में नहीं होगी, न्यूट्रल कर, तुम्हारी एनएस नहीं है ये। अरे ना ना ना, ऐसा लग रहा है किसी ने फाड़ दिया। हाँ। अब तो कोल्ड को भी मतलब कोल्ड स्टार्ट में तो सही आ रही आवाज़ है ना। गाइस आवाज़ सुनो आप, थोड़ा सा ना छेद है इसमें देखो यहाँ पे। बस भैया बस बस बस, तुम्हारी एनएस जैसी आवाज़ आ रही है बिल्कुल। देखो, इसको ज़्यादा मत मारो, मुझे क्यों ये देखो इधर की तरफ देख लिया करो बस। यार पेट्रोल तो घना ही है इसमें, पता नहीं क्यों नहीं दिखा रहा टेढ़ी खड़ी है ना इसके लिए। गाइस अपन ने ना वापस अपना ना एग्जॉस्ट देखो ये करवा लिया। बहुत लोगों ने बहुत कमेंट करा, बहुत छपरी लग रही है, ये लग रही है, वो लग रही है। तो अपन ने वापस से ये सेट करवा लिया यार। होगा देखो मैंने कल ऊपर करवाया था, वापस से नीचे करवा लिया। क्या करें यार। और कमेंट भाई इंस्टाग्राम में कमेंट दिखाऊंगा मेरी ब्लॉग पा रखे। लोग पता ही है बोल रहे भाई पता लग रहा है भाई छपरी लग रही है। मैंने यार इतनी सहन ना हो फिर भी अब मैं तो वापस ही करा लूँगा। आजा आजा अभी भाई। गाइस एक बार ना विदाउट साइलेंसर एक बार इसकी ना आवाज़ सुनाता हूँ आपको। देखो भाई अब कितनी तगड़ी आवाज़ आ रही है यार भाई मतलब यार एमटी की ऐसी साउंड, इतनी बेसी साउंड मैंने फर्स्ट टाइम सुनी है भाई साहब।
यार क्या साउंड आ रही है भाई रियलिटी में यार, मतलब मजा आ गया भाई यार, क्या फील है भाई। MT विदाउट एग्जॉस्ट, विद एग्जॉस्ट तो आपने सुनी होगी, विदाउट एग्जॉस्ट सुनो भाई साहब, पागल हो जाने वाले हो। ये वरना भाई यहाँ से थोड़ा सा आराम से, भाई साहब आ रही है मजा। गाइस मुझे एक बात बताओ, मजा आ रही है? ओहो भाई क्या साउंड है भाई। मुझे बहुत गंदा फील हो रहा, मतलब बहुत तगड़ा फील हो रहा। मैंने MT की ऐसी आवाज कभी नहीं सुनी यार, आई थिंक आपने कभी नहीं सुनी होगी, इतनी तगड़ी आवाज आ रही है भाई साहब। MT में अगर साउंड बढ़वाना तो ये करवा दो, बहुत तगड़ी चीज है भाई साहब। और काम तो क्या खैर अब पता है, मुझे तो मेरा एग्जॉस्ट वो करवाना था, वापस से वही का वही स्टॉक करवाना था। एक बार देखो आप लोग को ना दिखा देता हूँ, देखो मैं यहाँ पे रुक के देखो, ये देखो तो भाई ये अपने कुछ बाय गाइस भाई ये तो ये देखो भाई वापस मैंने ऐसे कैसे करवा लिया, पता भी नहीं लग रहा भाई साहब, सेम का सेम हो गया भाई। मैंने सबसे बड़ी गलती करी थी ये, तो आप लोग ये गलती मत करना। तो अभी भाई फटाफट से भाई घर निकलते हैं, क्योंकि भाई साहब लेट हो गया बहुत सारा, मुझे और कहीं जगह भी जाना। बाकी अब लोग कैसे आ रही भाई कमेंट कर देना। बहुत लोगों ने भाई बोला भाई बहुत बेकार लग रहा,
तो फिर मैंने थोड़ा सा सोचा कि भाई अब जब लोग बोल रहे हैं तो बेकार लगा रहे होगा, मेरे कहने से क्या होता है, मेरी ऑडियंस बोल रही है तो वही करवाएंगे ना। तो अभी फटाफट से भाई घर निकलते हैं क्योंकि लेट बहुत ज़्यादा हो गया यार। आज संडे है यार, आज ना ब्लॉग भी नहीं डाला क्योंकि अपलोड ही नहीं हुआ, पता नहीं क्या सीन हो रखा है। अजीब अजीब सा सीन होता है कभी कभी, तो ना पता नहीं समझ में नहीं आता क्या हो क्या रहा है। और भाई डेली ब्लॉग्स मिलेंगे, सॉरी फॉर देट। आज का ब्लॉग हो सकता है मतलब ये जो संडे का जो ब्लॉग है ना, आप लोग को हो सकता है 7 बजे देखने को मिले। बाकी तो मैं डालने की ट्राई तो करूँगा भाई पूरी, कि मैं डाल दूँ। यार एवरेज ही गिर गई थी मेरी तो यार, बहुत ही गंदी एवरेज गिरी थी। पता नहीं पहले 50 की एवरेज दिखा रही थी, ऑटोमेटिक जैसे मैंने एग्जॉस्ट कटवाया ऑटोमेटिक 45 पे आ गई। अब ये मेरे समझ से बाहर था, ऐसा क्यों हुआ, रीज़न मेरे को समझ में नहीं आया कुछ भी। बाकी भाई मत कटवाओ, ओरिजिनल एग्जॉस्ट कभी मत कटवाओ। मैंने गलती कर दी, आप लोग ये गलती मत करना ना, बट मैंने टाइम रहते थोड़ी सी गलती सुधार ली अपनी। तो वापस तो भाई अभी क्या ही कभी करूँगा मैं ऐसा। बट आवाज़ कितनी तगड़ी आ रही थी गाइस, देखा ना आपने विदाउट, तो भाई क्या प्यारी साउंड आ रही थी, रियलिटी में बहुत प्यारी साउंड थी भाई साहब।